तो आ चुके हैं अल्टीमेट ब्रो व्लॉग्स एक नए वीडियो के साथ। और इस बार हम आए हैं काचन डैम और आप देखेंगे आगे वीडियो में कि हम लोग कितना फन करते हैं यहाँ पर। एक बहुत ही खूबसूरत वादी है यहाँ पे, खेती भी होती है यहाँ और साल भर पानी बना रहता है डैम के अंदर। आगे देखेंगे आप, हम लोग टेंट लगा रहे हैं। तो दोस्तों बने रहिए पूरे वीडियो में अल्टीमेट ब्रो व्लॉग्स के फन के लिए। आज हवा बहुत ही तेज है और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि इसमें टेंट लगा पाएँ, बट बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है भाइयों। अरे बच्चा भी देख रहा है कि आखिर ये लोग कर क्या रहे हैं। भाई साहब ये लोग कर क्या रहे हैं, इतने हवा में टेंट कैसे लगाएंगे ये लोग। तो फाइनली दोस्तों हमारा टेंट सेटअप हो चुका है और अब हम ऐश मौज करने वाले हैं। और यहाँ हम बना रहे हैं चिकन फ्राइड वाला। हाँ, जब तक चिकन रेडी होता है एक व्यू देने का रे इधर का। अब हम चल पड़े हैं ठंडे ठंडे पानी से नहाने के लिए। बहुत ठंडा पानी है भाई लोग। मछुआरे लोग मछली भी मार रहे हैं यहाँ पे और जाल लगा रहे हैं वो लोग। एक्चुअली आगे दिखाएंगे आपको। और हम लोग अब नहाना शुरू कर चुके हैं। मजा लीजिए इस टाइम लैप्स से। मछुआरे लोग जाल को अरेंज कर रहे हैं और अब थोड़ी देर बाद वो लोग जाकर जाल डालेंगे पानी में। आगे आपको वीडियो में दिखेगा कि वो लोग कैसे जाल डाल रहे हैं नाव के द्वारा। यहाँ पे यही इनके रोजी रोटी का साधन है। हम लोग अब नहा के वापस निकलेंगे। सनसेट का हमने कंप्लीट टाइम लैप्स बनाया है। अभी अब सनसेट होने तक हम लोग यहाँ रुकेंगे।
आज बहुत दिनों के बाद हम सब ने एक साथ समय निकालकर और कहीं बाहर चलने का प्रोग्राम बनाया और हम लोग काचन डैम आए हैं। काचन डैम में पानी के किनारे मस्त हम लोगों ने टेंट लगाया, खाना बनाया, ठंडे ठंडे पानी में नहाए हैं हम लोग और उसके बाद अब हम लोग धूप का मज़ा लेकर सनसेट का व्यू ले रहे हैं। कैंप फायर भी किया है हमने। तो इसी तरह के फ़न के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। दोस्तों, आज का कैंपिंग ख़त्म हो चुका है और हम लोग जा रहे हैं और जाते जाते हमें एक फाइटर प्लेन जाता हुआ भी दिखा है। आगे वीडियो में आप देखेंगे उस चीज़ को। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले वीडियो में।